बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम हसन अख्तर है और मैं यूके से आया हूँ। और ये डॉक्टर साहब के पास तो बहुत मुश्किल से पहुँचा हूँ। पहले तो मुझे पता ही नहीं चल रहा था कि मेरे मोरों में दर्द है या हड्डियों में दर्द है। वो डॉक्टरों के पास दौड़ दौड़ के वो पता नहीं चल रहा था किधर भी। किसी को वो 20,000 दिया, किसी को 30,000 दिया, किसी ने इंजेक्शन लगाया, किसी ने वो ड्रिप लगाई, कोई फ़र्क नहीं पड़ा था। तो मेरे एक जानने वाले दोस्त था, उन्होंने नंबर भेजा था मुझे वहाँ से कि आप इनको जाके मिलें, डॉक्टर आमिर साहब को। तो इधर कल मैं आया हूँ और इन्होंने देखा है, बहुत बुरा हाल था मेरा। कल का ट्रीटमेंट किया है और आज का किया है और आज इंशाल्लाह मैं काफ़ी सारा बेहतर हूँ। कोई मेडिसिन नहीं है, कोई दवा नहीं है, कोई इंजेक्शन नहीं है। तो आप प्लीज़ मेहरबानी करके इनसे राब्ते में रहें। शुक्रिया।